वीवो का S1 है, इसकी FRP लगी है। FRP अनलॉक करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना आपको। यहाँ वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। ऐड नेटवर्क में जाएंगे। यहाँ पे आपको लिखना है youtube.com। इस पे आपको दबाए रखना है। वेब सर्च पे क्लिक करना है आपको। ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिखना है वैन रोम बाईपास। सबसे फर्स्ट इंटरफेस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है 8.9.10 वर्जन का एंड्रॉयड। इसके बाद आपको डाउनलोड करना है FRP बाईपास APK। पहले गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल कर लेते हैं। ऐप नॉट इंस्टॉलिंग, यह हमारा सपोर्ट नहीं दे रहा। इससे कम वर्जन लोड करेंगे 6.5 भी लोड कर लेते हैं। सिक्स पॉइंट इंस्टॉल करेंगे, ये भी हमारा सपोर्ट नहीं ले रहा। 5 पॉइंट इंस्टॉल करके देखेंगे, ये भी हमारा सपोर्ट नहीं है। बैक आना आपको। सिंपली आपको वेनोम FRP वेनोम इंस्टॉल करना है। इसके बाद आपको डाउनलोड करना है एपेक्स लॉन्चर। सबसे पहले आपको FRP वेनोम इंस्टॉल करना है। इसे डन कर लेना आपको। उसके बाद एपेक्स लॉन्चर इंस्टॉल करना आप। इसे ओपन कर लेना आपको। स्किप कर लेना आपको। सेटिंग पे क्लिक करना आपको। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अरे भाग गया ले तो वो वाह वाह वाह
एडमिनिस्टर सर्च करेंगे, हमारा एडमिनिस्टर नहीं आ रहा। बैक जाएंगे, ऐप्स में जाएंगे, ये भी हमारा इंस्टॉल है पहले से। बैक आएंगे, फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड में क्लिक करेंगे, स्क्रीन लॉक पे क्लिक करेंगे, पैटर्न पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको पैटर्न बनाना है कोई नया, कंटिन्यू करेंगे। ये हमारा पैटर्न लग चुका है। बैक आएंगे, बैक आएंगे, स्विच ऑफ करके रीस्टार्ट करना है आपको फ़ोन। रीस्टार्ट पे क्लिक करेंगे, नहीं ले जाएंगे, भेज देंगे उसी को खाना कहाँ है? मेरी चप्पल दे दो, हो गया। कौन बोला? मैं कब बोला? मेरा फ़ोन चालू हो चुका है। जो लॉक लगाया था वो डालेंगे, सेटअप क्लिक करेंगे, आगे बढ़ाएंगे, नेक्स्ट क्लिक करेंगे, डोंट कॉपी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे वो पैटर्न डालेंगे जो हमने वहाँ ऐड किया था। स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, स्किप करेंगे, नेक्स्ट क्लिक करेंगे, स्किप करेंगे, ये हमारा लॉक हट चुका है, बिल्कुल ओके। आप देख सकते हैं ये हमारा फ़ोन अनलॉक हो चुका है। आपको वर्जन दिखा देते हैं। क्या ये देख सकते हैं हमारा Vivo 1907 मॉडल है। ये Vivo S1 है, 4128 है हमारा। ये एंड्रॉयड वर्जन है हमारा, एंड्रॉयड 10 है हमारा। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।